What do the scholars say? How you maintain your spirituality? In ibadah, as I said, namaz ke time pe aap apne zikr kare. Sare times ke apni duaen padhe. Baith ke tasbihat padhe. Recitation of Quran sune. It is so convenient for us now. Hamare paas har waqt mobiles mein hota hai, smartphones mein hota hai. Audios jagah jagah hote hain. And it is so convenient ke hum jagah jagah har waqt sun sakte hain jab sunna chahe. Similarly, translation padhe. Set a target for yourself ki in dino mein, since I'm going to be in break from my namaz, okay, in this whole month, what issues did I face? Anger issue? Okay, I had issue about backbiting. I had issue about my siblings. Kisi ke saath ladai rehti hai. Aap un dino mein daily half an hour ke liye koi lecture sunen. ठीक है, अपने आप को हेल्दी माइंड सेट के साथ रखें, कोई टारगेट करके कोई ऐसे टास्क करें. देन वर्क ऑन योर रिलेशनशिप्स, योर फैमिली अराउंड यू. उनको तो हम खाने को दौड़ते रहते, जहर लेते हैं. इस भाई से बात करूं, सॉरी, एक मुझे पीएमएस है, ऊपर से ये अजाब. अम्मी नहीं नहीं, अम्मी लेक्चर देना शुरू कर देंगी. आई प्रिटेंड आई एम स्लीपिंग, आई प्रिटेंड मेरी तबीयत बहुत खराब है, ताकि मुझे कोई काम ना दे दें करने के लिए. So spirituality is your connection with Allah, and that comes through so many ways. Allah ke naam padhe. Try to understand, try to contemplate ki mera purpose of life kya hai. Why am I here? Achha, Dr. Kaul, humne marriage and intimacy ki baat ki. A lot of obviously women here are married, and obviously inshallah the rest are going to be married as well. Isme kuch thoda sa bhi explain karein ki what are the prescribed limits? And matlab, how to deal with them? Matlab, for instance, aajkal to West mein bada phenomena ho gaya ki ji, even during periods, it's okay to maintain marital relations. Ji, you know? Bilkul. It's a very popular concept and bada proven hai usko and this and that. To aap kya karo is situation mein? Limits kya hai aur aap kaise deal karo in sab situation? Dekhe, pehli baat to ye hai ki when you're married and you have a good relationship with your husband aur aapki ab intimacy ke din hote hain, usko aap kaise manage kare? Pehli baat to ye hai ki the moment a girl gets married, and sometimes our men, they are very naive, they don't understand this concept. Kisi ne unko bataya nahi hota, because in our society men are not educated. To aapko ye karna chahiye ki apne husband ke sath zarur thoda sa discuss karna chahiye. Tell him, when I have these days, I'm going to be a little low and I'm not going to be like myself, so please you have to tolerate me if I look like that. Lekin ye nahi hai ki ab main usko hathode marti rahu, अब मैं उसकी लाइफ मिजरेबल बना दू. फिर आई हैव टू वर्क ऑन बीइंग हेल्दी. आई हैव टू जॉट डाउन कि मेरे क्या क्या पर्सनल इश्यूज हैं और जो मेरी इस चीज को बढ़ा रहे हैं. ठीक है ना, यू हैव टू कीप वर्किंग ऑन दैट. दूसरा ये कि बहुत क्लियरली उनको डिफाइन करने की जरूरत है कि डू यू नो कि वी हैव लिमिटेशंस इन दिस टाइम इवन फॉर आवर इंटीमेसी. नाउ व्हाट डू वी फाइंड आउट अबाउट दिस इंटीमेसी? हैविंग अ फुल रिलेशनशिप इन दैट टाइम फ्रेम इज टोटली हराम. इट इज अ मेजर सिन. And you have to make sure you don't indulge into it. What we find out from the life of the Prophet and what he had advised is that having intimacy in which you are touching each other, holding hands, kissing, that is allowed. But we find out from Ahadith in Bukhari where Rasulullah ﷺ said only those men and women who can control their emotions till that point, they are the one who should indulge into it. Otherwise, they should also try to maintain little distance at that time. Rasulullah, what we find out from again from Ahadith is, if he wanted to have more intimate relationship with his wives, so he would always tell them to cover this part from the navel till the knees. Sometimes what we do is, hum sara time ladte rehte hain husband se. Teen hafte bhi humne ladai mein guzar diye. Aur jis din PMS shuru hua, aur us din humein mohabbat aa gayi yaad. शैतान भी आपको उसी दिन बताता है, अब तुम अपने हस्बैंड के लिए बहुत अच्छी बन गई हो, तो चलो कोई बात नहीं, अल्लाह माफ करेगा. नहीं, आप बाकी 3 वीक्स में अपने हस्बैंड के साथ अपने रिलेशनशिप पे ज्यादा बोलते हैं. राइट. अच्छा, एक बड़ा इम्पोर्टेंट चीज है, हाइजीन की बड़ा बेसिक इश्यू है. इतने सारे मिसकंसेप्शन है, नहाना नहीं है, परफ्यूम नहीं लगाना, यू नो, ये सारे मिसकंसेप्शन है और प्री कंसीव नोशंस है. आई मीन, क्या करें? What do you do about hygiene? How much truth is there to these misconceptions? And how do you really manage the hygiene? कि pads फिर से इतने घंटे से ज्यादा नहीं पहनो, फॉरन चेंज करो. ओके, देर आर लॉट ऑफ टैबूज. मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग कुछ टैबूज बताती हूँ. और आपको पता है कि दे से इज के ये जो बहुत सारे कल्चरल हमारी रेसिपीज बनी हुई है ना, दे आर द वन हु पुट एक्स्ट्रा प्रेशर ऑन अस. पीरियड्स इन इट सेल्फ सॉर्ट ऑफ यू टेक इट एज अ पार्ट ऑफ योर लाइफ, दैट्स इट.
लेकिन ये जो हमारे टैबूज है ना बहुत सारे, उनकी वजह से हम ज्यादा परेशान रहते हैं. जैसे आई वॉज लुकिंग इन टू द लिस्ट ऑफ कल्चरल टैबूज, देर आर सर्टन पार्ट ऑफ द वर्ल्ड वेयर दे से, स्पेशली वेयर द वुमेन दे स्विम एंड दे सर्व, दे से इफ यू हैव पीरियड्स द शार्क इज गोइंग टू अटैक यू. और सुने, वुमेन विल कंटेमिनेट द फूड. There's some area they said 55% of the men believe कि इन दिनों में औरत खाने को भी हाथ ना लगाए, she contaminates it. There are other areas where they say that if you have periods and you shower, बात करेंगे लेंगे तो infertility हो जाएगी. ये हमारी societies में भी इस तरह की बहुत सारी बातें हैं. They say periods are going to be debilitating for the women. Korea, China, Japan, उनको बकायदा sick leave मिलती है, यानी हर महीने सबको पता चल रहा है कि she's gone for this purpose. नेपाल में क्या होता है कि गर्ल्स दे कैन नॉट पार्टिसिपेट इन अ क्लास इफ शी हैज हर पीरियड्स. वुमेन कैन नॉट प्रिपेयर सुशी वेयर इन जापान. सम ऑफ द सुशी एक्सपर्ट से कि इफ शी हैज पीरियड्स तो उसकी इम्प्योरिटीज सुशी के अंदर आ जाए. नेपाल, बाली, इंडिया में क्या है, वुमेन कैन नॉट एंटर द होली प्लेसेस टेम्पल्स. वुमेन दे से दे विल मेक मेन सिक. Menstruation, they say, is a disease in Iran. 48% believe. Some of them, they say, कि ये जो point है कि pads से cancer हो जाता है, तो they say it is a cultural taboo. ऐसी कोई बात नहीं है, but there are other researchers which say कि नहीं, we have to be cautious about the quality and the duration for which we use it. So basically, एक तो ये taboos है. अब हमारे यहाँ पे एक बहुत बड़ा taboo है नहाने का. लोग कहते हैं कि पानी के पास भी नहीं जाना. And the girl, she feels so sick. उसके अंदर अजीब सी स्मेल आ रही होती है बॉडी से, उसको पानी के पास भी नहीं जाने दे रहे होते. तो हमें क्या पता चलता है, हमें क्या पता चलता है, बेसिकली बाथ टेकिंग इज encouraged. लेकिन उसके लिए कहा यह जाता है कि डोंट टेक बाथ विद कोल्ड वाटर. इसलिए कि कोल्ड वाटर कैन गिव यू सम सॉर्ट ऑफ इन्फेक्शन इन द बॉडी. टेकिंग बाथ विद द हॉट वाटर इज हाईली रिकमेंडेड. लेकिन अब आप ये ना करें कि वो आप बाथ टब को भर रहे हैं पूरा और उसके अंदर आप लेटे हैं, आप कह रहे हैं मुझे बड़ा मजा आ रहा है. रनिंग शावर लें और क्विक शावर लें और हॉट वाटर से लें, बिकॉज हॉट वाटर इज गोइंग टू हेल्प योर लॉट. आपकी बॉडी जो है वो बड़ी रिलैक्स कर जाती है, अच्छा फील करते हैं, आपकी जो एक्स्ट्रा स्मेल्स हैं वो भी निकल जाती हैं, और इसके साथ यू कैन एड सम एसेंशियल ऑयल्स इन दैट. परफ्यूम की जहां तक बात है, आपको बहुत मजे की बात बताती हूँ. देयर इज अ हदीस इन बुखारी इन विच फ्रॉम विच वी फाइंड आउट दैट द वुमेन यूज टू बी एडवाइज्ड व्हेन यू टेकिंग बाथ, गुसल जो लेते हैं आप आफ्टर योर पीरियड्स. आई होप यू ऑल नो द मेथड ऑफ टेकिंग अ गुसल. पता है ना सबको, आई थिंक इट वुड बी यूजफुल अगर आप एक दफा से बता दें. ओके, सबसे पहले आपने क्या करना होता है, यू वॉश योर हैंड, आपने बिस्मिल्ला पढ़ी, एंड जो प्राइवेट पार्ट है आपका उसको आपने अच्छी तरह से धोना होता है. उसके बाद आपने वुजू शुरू करते हैं, फिर आपने सोप से हाथ धो लिए बिकॉज यू टच योर प्राइवेट पार्ट. अब आपने सोप से हाथ धोए, फिर आप क्या करेंगे, हाथ धोएंगे, फिर कुल्ली करेंगे, फिर नाक में पानी डालेंगे, फिर मुंह धोएंगे, फिर बाजू धोएंगे, फिर मसा करेंगे. अब आपने मसा जब तक कर लिया, यहां तक करने के बाद यू आर गोइंग टू पोर वाटर ऑन योर बॉडी. सर पे 3 दफा जाएगा, योर स्कैल्प शुड बी टोटली वेट, और उसके बाद पूरी बॉडी पे 3 दफा आप अपनी राइट साइड पे डाल लें और 3 दफा अपने लेफ्ट साइड पे डाल, एंड देन यू आर कमिंग आउट. फिर आप अपने पाँव भी धो लें और इसमें आपका वुजू भी हो गया है. ये भी हमारे यहाँ मिसकंसेप्शन है कि जी आपने तो कपड़े नहीं पहने हुए थे, सर पे दुपट्टा नहीं लिया हुआ था, तो वुजू नहीं होगा. ऐसे करें, एक दफा खड़े हो जाए, सब खड़े होके एक दफा सारे एक्शन कर राइट ऑफ दिस प्रोसीजर. अच्छा, इससे आपको फायदा क्या होगा, बिकॉज होता ही है कि यू हैव टू टेक बाथ वंस अप्रेंटली वंस अ मंथ. वो हर दफा भूल जाता है, हर दफा इंसान सोचता है मैं किससे पूछूं. इट्स वेरी एम्बेरसिंग दैट यू गो मम्मी सॉरी, वो क्या करना था, पहले क्या करना था, बाद में क्या करना था. सो अब आपने 3 मेजर स्टेप्स याद रखते हैं. बट व्हाट वी फाइंड आउट फ्रॉम हदीस, वेरी इंटरेस्टिंग थिंग इज कि वो एडवाइस किया जाता था लेडीज को कि एक कॉटन का वो लेके और मस्क की जो स्मेल है, वो जो अपना आपके प्राइवेट पार्ट है जहां से वो ब्लीडिंग होती है, डिस्चार्ज होता है, वहां पे थोड़ा सा उसको लगा लें ताकि वहां की जो ओडर है, कोई स्मेल है, वो खत्म हो जाए. और हमारे यहाँ पे कहते हैं परफ्यूम में नहीं लगाना. यू कैन यूज
सोप ना आजकल सोप से हमारे परफ्यूम्ड होते हैं, कुछ लोग वो कोई फ्रेगमेंट्स वगैरह भी डाल देते हैं, ऑयल्स डाल देते हैं, उनकी स्मेल्स होती हैं, तो यू कैन यूज ऑल दोस थिंग्स, एरोमास यूज करते हैं. बिलीव इन जेंट्स के लिए याद रखना है आपने. नाउ दिस इज लाइक अ वेरी सेंसिटिव एरिया, यू हैव वी फाइंड आउट फ्रॉम अगेन फ्रॉम हदीस, व्हेन द वुमेन दे हैव टू मच ऑफ इरेगुलर ब्लीडिंग, तो इट कुड बी कमिंग फ्रॉम जेंट्स, क्योंकि जिन जो होते हैं दे कैन इम्पैक्ट द वुमेन in that way, excessive bleeding hai, irregular bleeding hai, if you are not able to pinpoint to any cause, so you have to be careful in that, number one. Number two, how are jinns related to our menstrual blood is for magic. The black magic is usually done through the most filthiest things. Aur we know ki jo log black magic karte hain, magic karte hain, is tarah ka wo kya karte hain, ye periods ka blood lete hain, usse kuch na kuch likhte hain aur usse karte hain. Take blood from other sources as well. So that is why it is very, very important that we are careful about disposal of our pads. Ki humne unko sanitary pads ko kaise use karna hai, kaise usko dispose of karna hai. And more than that, what we need to be very, very careful about is ki hum protection ki duaen zarur padhe. सुबह शाम नमाज के बाद रात को सोने से पहले. एंड वी ट्राई टू मेक श्योर दैट वी फॉलो कुरान एंड सुन्ना वेरी मेटिकुलसली ताकि हमारे पर ऐसे असरात न आ सके. अच्छा डॉक्टर कमल, आपने बात की रनिंग शावर के नीचे, राइट? सो फॉर इंस्टेंस स्विमिंग अब है, तो कैन यू स्विम ड्यूरिंग योर पीरियड्स? यस यू कैन, यू कैन स्विम. जैसे कहते हैं ना पानी, वो देखिए इफ यू आर कीपिंग अ पैड, तो सैनिटरी पैड होगा तो वो तो फिर सोप हो जाएगा और वो पानी में भी जाएगा. इसीलिए उसके लिए आजकल तो हमारे पास वो इवन इन द टाइम्स ऑफ द प्रॉफिट और बाद वाले भी जो लोग थे वो क्या करते थे, द वुमेन दे यूज टू टेक पीस ऑफ द कॉटन एंड दे वुड इंसर्ट इट ताकि वो वहां कुछ वगैरह तक रहे और बाद में उसको वो निकाल लेते थे. जैसे आजकल हमारे पास ये है टैम्पॉन्स है. अच्छा ये टैम्पॉन्स का कॉन्सेप्ट भी जरा एक्सप्लेन करें. ये टर्म इज द टर्म बड़ी वाइडली आजकल हम सुनते हैं, एंड ये क्या है? What is their purpose? And also, can unmarried girls use tampons? Basically, you know, एक होता है कि you have external sanitary pads, and then there is this tampons. ये क्या है? ये internal pads होते हैं. To do is you insert it inside. उसके साथ कई दफा applicators होते हैं, the different forms. If any one of you want to use it, they are comfortable using it. You can Google उसके बहुत सारे methods लिखे होते हैं. Even आप जहाँ से देंगे उसमें भी लिखा होगा, and you can use it. They say that even the word unmarried girls they can also use it, और जो married है वो भी use कर सकते. पैड्स एंड टेम्पोन्स दे आर ऑल सेफ इफ दे आर यूज वाइजली. ये नहीं है कि अब आपने एक ले लिया और अब आप उसको जो है ना 48 आवर्स के बाद चेंज कर रहे हैं. तो क्या टाइम ड्यूरेशन है आइडियल? आइडियल इट डिपेंड्स अपॉन हाउ मच फ्लो यू हैव. सम पीपल आर ब्लीडिंग एक्सेसिवली, सो स्पेशली फर्स्ट 2-3 डेज, सो दे नीड टू चेंज मोर रैपिडली. सम पीपल दे हैव लाइक अ नॉर्मल काइंड ऑफ फ्लो. Average they say every 3-4 hours you must change your pad. Right. Because it is made up of many synthetic things. जो हमें ये टीवी में एड दिखाते हैं ना, नरम नरम और एब्जॉर्ब कर रहा है. It is all artificial. It's not actually cotton. You know, understand that. तो ये सारी synthetic products हैं, इसमें chemicals हैं. So when it is there against your very most sensitive part of your body, तो वहां पे allergies भी होती हैं लोगों को. वहां से बहुत सारी केमिकल्स हैं आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब भी हो रहे होते हैं. और अगर आपका जैसे जो इम्प्योर ब्लड है वो उसके ऊपर है, फिर उसके अंदर केमिकल्स भी हैं. दे हैव देयर ओन रिएक्शंस, एंड द लॉन्गर यू कीप दैट द मोर यू आर गोइंग टू बी इन प्रॉब्लम. राइट, मतलब आइडियली यू शुड कीप देम फॉर शॉर्टर पीरियड. अच्छा कुछ पैड्स हैं, आप पढ़ें गूगल पे, ऑफकोर्स ऑल आर आंसर्स आर ऑन गूगल. दे से कि यूट्रीन कैंसर कॉज करते हैं. इसमें कितना सच है? ये पॉसिबल अगर है तो किन सर्कमस्टांसेस पॉसिबल है? एक्चुअली यू नो व्हेन वी टॉक अबाउट कैंसर ना, कैंसर इज वन थिंग फॉर विच वी हैव नो स्पेसिफिक पिन पॉइंटेड रीजन कि सिर्फ इसी चीज की वजह से होता है. एनी कैंसर इज मोस्ट इम्पॉर्टेंटली रिलेटेड टू लाइफस्टाइल. इट्स नॉट वन फैक्टर. कोई कहता है B17 है और किसी ने ये खा लिया और किसी ने ये कर लिया, ऐसी बात नहीं है. इट्स अ लाइफस्टाइल, और लाइफस्टाइल में जो वो बातें मुझे पता चलती हैं, दे आर ऑल रिलेटेड टू सुन्ना वे ऑफ लाइफ. एंड इट्स सच अ बिग ट्रेजेडी दैट वी आर इन अ वेरी आर्टिफिशियल लाइफस्टाइल. सो आर्टिफिशियल लाइफस्टाइल ओवरऑल इज हैविंग एन इम्पैक्ट ऑन अस. सो द मोर यू स्टे एक्टिव हेल्दी अलर्ट, यू आर वेरी केयरफुल अबाउट योर लाइफस्टाइल, फिर ये कि आप अपनी प्रोटेक्शन की दुआएं भी पढ़ते हैं सारी,
हाइजीनिक स्टैंडर्ड्स को भी फॉलो करते हैं, आप जो भी सैनिटरी पैड्स यूज कर रहे हैं, तो लेस चांसेस ऑफ यू गेटिंग ऑल दीज टाइप्स ऑफ कैंसर. लेकिन आप लेजी हैं, आप उठते भी नहीं हैं, आपको डेली जंक चाहिए है, आप कोई एक्सरसाइज नहीं करते, आप आर्टिफिशियल चीजों के सामने रहते हैं, स्क्रीन से हर वक्त ग्लूड रहते हैं, आपकी स्पिरिचुअलिटी भी उस तरह की नहीं है, लाइक यू नो यू नॉट फिटिंग इन एनी राइट पैरामीटर एनीवेयर, तो फिर आपके साथ ये चीजें ज्यादा होंगी. अच्छा वैसे लेजी तो पंद्रह वाकई में आई वुड एग्री के आप कहते हो कि अच्छा चलो पैड्स का एक पैकेट अब स्टोर पहुंच जाए, चलो एक ही चलाती है. अच्छा बहुत दफा भी देन यू थिंक कि अच्छा लोग अबू जा रहे हैं उनको कह दो, भाई जा रहे हैं उनको कह दो, इज इट ओके टू आस्क आवर ब्रदर्स और आवर फादर्स टू गेट पैड्स इन द मार्केट. मेरी बात सुने, अगर भाई जा रहा और वो पूछे भी कि तुम्हें आइसक्रीम ला दूं, क्या कहते हैं जी नहीं मुझे नहीं तुमसे मंगवानी, हाँ मैं खुद ले आऊंगी जब जाऊंगी. मतलब वैसे तो हमने भाई से कोई चीज नहीं मंगवानी. अगेन हमें जो याद आता है पैड ला दो. अगेन इट्स अ फितना ऑफ आवर टाइम्स. पहली बात तो ये, इफ समवन टेल्स मी कि मुझे अपने भाई से मंगवाना पड़ रहा है, व्हाट डज दैट टेल मी अबाउट हर पर्सनालिटी? दैट मीन्स शी हैज पुअर टाइम मैनेजमेंट, पुअर ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स. को ये पता है मंथ में एक दफा होने, व्हेन शी इज गोइंग आउट टू कॉलेज यूनिवर्सिटी, मदर इज गोइंग फॉर ग्रोसरी, शी इज गोइंग फॉर सो मेनी अदर थिंग्स, द होल 3 weeks, वाई डिडंट शी बाय हर सैनिटरी पैड्स विद हर फीमेल मदर आंट हूसोएवर ऑन टाइम? क्यों नहीं उसने टाइम पे ये सारा काम किया? वी नीड टू बी वेरी वेरी विजिलेंट एंड प्रैक्टिकल अबाउट दिस थिंग. ये हया के पैरामीटर्स में आते हैं. आप मंगवा सकते हैं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन अल्लाह सुबहान ताला ने हमारे लिए बहुत पसंद किया सबके लिए कि हया हो. इसीलिए तो आप देखें, व्हेन वी से लुक एट द वेस्ट, यू नो दे आर ऑल्सो ट्राइंग टू एजुकेट देयर मैसेज, बट दे आर डूइंग इट इन अ रॉन्ग वे थ्रू सेक्स एजुकेशन, ओपन और एजुकेशन. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट पीरियड्स एंड ऑल द इश्यूज रिलेटेड टू पीरियड, व्हाई वी आर डूइंग दैट? बिकॉज वी आर कंसर्न्ड अबाउट हलाल एंड हराम पैरामीटर्स, कि हमें पता चले कि क्या काम हम कर सकते हैं, क्या काम हम नहीं कर सकते, व्हाट इज गोइंग टू हैव एन इम्पैक्ट ऑन आवर आखरा. तो सबसे पहली चीज तो इम्पोर्टेंट ये है कि हमें प्रोएक्टिव होना चाहिए, हमें अपने टाइम पे ही सारी चीजें लानी चाहिए, हमें हया के दायरे में रहते हुए ऐसे किसी शख्स से वर्स कम वर्स यू आर इन बिग ट्रबल एंड यू रियली नीड टू गेट इट, ट्राई टू गो विद योर ब्रदर, ट्राई टू टेल हिम आई नीड टू बाय समथिंग, कैन यू टेक मी टू द मार्केट, व्हाई डू यू नीड टू सेंड हिम अलोन? So I was having the same conversation with a friend the other day and मैंने कहा हाँ एग्जैक्टली अब पहले से रखो इस तरह करके कोई, तो शी सेड कि ये क्या बात हुई, अब लड़कों को नहीं होते अब लड़कियों को होते हैं. शी सेड भाई वो बॉयज आती है, ये क्या अल्लाह ने किया? इसका भी जवाब आप बता ही दें किसी के दिमाग में अगर ये सवाल हो तो. ये तो बहुत लोगों के दिमाग में सवाल होता है. एक्चुअली इसको कहते हैं कि ग्रास इज ऑलवेज ग्रीनर एट द अदर साइड. अगर हमारी बॉडी का पैदा होते ही एक बॉडी पार्ट चॉप ऑफ हो, अगर हम लड़के होते हैं ना हम, तो हमने उस पर भी रोना था कि हमारी सर्कमसीजन क्यों होती है. फिर उसके बाद देखिए, हमें तो पीरियड्स होते हैं ना, वंस अ मंथ होते हैं. वी नो द डेट अप्रोक्सीमेट 1-2 डेज अर्लियर, वी कीप द पैड्स विद अस. डू यू नो व्हाट मेन हैव? दे हैव वेट ड्रीम्स, दे हैव देयर ओन अराउजल फेजेस इन विच एनी टाइम फ्रॉम देयर प्राइवेट पार्ट समथिंग वुड कम आउट एनीवेयर. दे कैन नॉट से एनीथिंग टू एनी वन. और उन बेचारों के लिए बड़े ज्यादा एम्बेरसिंग मोमेंट्स होते हैं. आप गूगल भी करें और वहां पे इतने आर्टिकल्स हैं कि मर्द बेचारे कितने दुखी हैं. और हमें वी आर डाइंग टू बी इन देयर शूज, वी वॉन्ट टू बी जस्ट लाइक देम. आप देखें उनके भी मूड स्विंग्स होते हैं व्हेन दे ग्रो अप, व्हेन दे रीच प्यूबर्टी, उनको एक्ने भी होती है, उनकी वॉइस चेंज होती है. आप इमेजिन करें ना कि आई मीन वन डे यू आर ट्राइंग टू बी लुकिंग नाइस एंड प्रिटी एंड यू आर एंजॉइंग योर शेप, और एक आंटी आ कहती है बेटा क्या हो गया तुम्हारी आवाज को, कैसी आवाज हो गई है. ट्राई टू पुट योरसेल्फ इन देयर शूज. इट इज द मोस्ट एम्बैरेसिंग मोमेंट फॉर देम. बाल निकल रहे हैं अजीब अजीब से पैचेस में, उनको समझ नहीं आ रही कि हम क्या करें. सो दे हैव देयर ओन सेट ऑफ प्रॉब्लम्स, ठीक है, and we have our own set of areas to define. Our problem is ki hame har cheez mein lagta hai wo acche hain, unko koi problem nahi hai, problem sari mujhe hai. In one way like we have PMS, they also have it. Ours is defined, theirs is not defined.